भेजा आवे याद लेटर खून का लिखे अरे पढ़ बही बेटू जद पढ़ वाले तो ये किताब में लिखे तो ये किताब में लिखे भेजा आवे याद लेटर खून का लिखे बैठो नद कटवाड़े तो ये किताब में लिखे तो ये किताब में लिखे थोड़ा दनासु शोक पड़ गो गीत गाबा को अरे मारो तुम नहीं को के छोरी तो को तोड़ गाबा को तो को तोड़ गाबा को थोड़ा दनासु शोक पड़ गो गीत गाबा को तो को तोड़ जावा को तो को तोड़ जावा को पाको कालो को तकदीर जाग गो अरे अब तो मिल बया जा जादू कतरो टैम लाग गो कतरो टैम लाग गो बैलो पाका कालो को तकदीर जाग गो अब तो मिल बया कतरो टैम लागे गो कतरो टैम लागे गो ब्याव में जेवारी एचने या लाडा की थार बिन को नेरियो जानो री आगी टैम जाडा की आगी टैम जाडा की ब्याव में जेवारी एचने या लाडा की थार काम काज में लगिरिया था आज ये ठाला थारी सीप्त में रेस पर घूम बरसाला पर घूम बरसाला काम काज
का विकास थारी आवे की जय पर घूम बाकी पतली सी थार गाय सगी थार गाय सगी घाट का विकास थारी चाल सगी घूम बाकी पतले से थार गाय सगी थार गाय सगी शंबूरथ नाय जी पे बन वाले डाडी धन में दस्त कर काटे से भी घास की घाटे भी घास की घाटी शंभू गोटो नाय जी पे बन वाले डाडी धन में दस्त कर काटे से भी घास की घाटी भी घास की घाटी हाजी स्टूपिड एल्बम के गायक कलाकार भाई दिलकुश मीणा खाट जिनके मोबाइल नंबर है 9672 540 547 भाई ब्रह्मराज मीणा खाट भाई रामकेश मीणा रालास। इस एल्बम के विशेष सहयोग रामराज मीणा बड़ा गांव जमींदारा पार्टी इनका चुनाव चिन्ह टेलीफोन जिनके मोबाइल नंबर है 9414 44 9408। मादो परसो आग बलो को गाँव से थारो मैं तो मरुत रही को छोटू कालू राम को लारो कालू राम को लारो मादो परसो आग बलो को गाँव से थारो अध्यक्ष बीडी अग्रवाल सहयोगकर्ता वीर सिंह मीणा नींदरदा मान सिंह प्रदेश उपाध्यक्ष और पवन दुब्बी बनास और घर पे भाई संजय जी लहरी और पैड पे श्रीमान शंकर जी तला गांव। पीपलवाड़ा को नरेश जे तो पैरे से खाती थारे बोडी करवारे राम के शिवर में राज की साथी राज की साथी पीपलवाड़ा को नरेश जे तो पैरे से खाती थारे बोडी करवारा राम के शिवर में राज की साथी राज की साथी।
माधो पर का लोग जे तो कह रहे जोरी अरे पैसा ले मांग तो करवा दू तड़क देख दौरी तड़क देख दौरी माधो पर गाया जे तो कह रहे जोरी पैसा ले मांग तो करवा दू तड़क देख जोरी तड़क देख जोरी केई तो गाड्या मांगत काला शीसा की कन्यार कलश दुआ दही तू तो कौन आस पीसा के कौन आस पीसा के